हेलो एवरीवन, आपके सामने मैकबेरी सिरप और सिफोडोक्सिम 200 mg टैबलेट है। इनका यूज़ जब आपको काफ़ी खांसी हो गए हों, बहुत दिनों से खांसी ठीक नहीं हो रहे हों, तो आप मैकबेरी सिरप और सिफोडोक्सिम टैबलेट का यूज़ करके इस खांसी को ख़त्म कर सकते हैं। 14 साल से ऊपर के जो लोग हैं वो कृपया करके मैकबेरी सिरप को 10 ml 3 टाइम पिएं, सुबह दोपहर शाम खाना खाने के बाद, और आधे से 1 घंटे कृपया करके पानी ना पिए। कफ़ जो है ये काफ़ी आपको आराम दिलाता है। कफ़ में ये एंटी एलर्जी को भी दूर करता है। इसमें कंपोजिशंस जो मिले हुए हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, क्लोरोफेनार्मिन, एम्ब्रोक्सोल, ये सब खांसी को ख़त्म करते हैं। आपके सामने सिफोडोक्सिम 200 mg जो है ये एंटीबायोटिक टेबलेट है और इसको खाने के बाद ये सूखा खांसी जो है ये पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है। ये दोनों मेडिसिन आपको हर मेडिकल स्टोर में आसानी से अवेलेबल है। मैंने डोज आपको बता दिया है और ये जो है आपको बड़े बड़े डॉक्टर्स हर कोई रिकमेंड करते हैं। थैंक यू।